बजीज का ब्रीडिंग सीजन आ गया है और मेरे अब तक ये समझ में नहीं आ रहा है कि मेरे बजीज अब तक ब्रीड क्यों नहीं कर रहे हैं। आज मैंने ठान ही लिया कि मैं ये पता करके ही रहूंगा कि मेरे बजीज ब्रीड क्यों नहीं कर रहे हैं। जैसे ही मैं अपने मिनी जू में जाता हूँ तो देखता हूँ कि यहाँ तो डमरू महाराज पंखे की हवा में मौज ले रहे हैं। और इनको देखो भाई साहब, ये लोग ही तो मेरे बजीज को परेशान नहीं करते रहते कि मेरी बिल्लू रानी ने तो इन्हें कभी परेशान किया नहीं। और जब से बिल्लू रानी के बच्चों का आना जाना मिनी जू में शुरू हुआ है तब से यहाँ पर सारे ब्रीडिंग बॉक्स खाली ही रहने लगे। इस वाले ब्रीडिंग केज को तो छोड़ ही दीजिए, जो मेरा छोटा वाला केज है उसमें तो मैंने एक ही पेयर लगा रखा है। अभी मुझे अचानक से याद आता है कि मैंने तो एक ब्रीडिंग बॉक्स और भी ढूंढ के लाया था। दोस्तों, अगर आप भी इस तरह के ब्रीडिंग बॉक्स और बर्ड्स केजेस ऑर्डर करना चाहते हो तो यहाँ लेफ्ट साइड में